पाणीपाग केन्द्र बड़ सूचना कि अवपातर रूप नेला लघुचाप प्रभाव में 24 घंटा मध्य राज्य में अति प्रबल वर्षा नहीं सूचना देला पाणीपाग केन्द्र। एसत आज संध्यार किसी जिले में अति प्रबल वर्षा होगा सहित काली पर्यंत किसी जिले में प्रबल वर्षा देखा मिल तेणु यही सब जिला को रेड वार्निंग जारी कर पाणीपाग केन्द्र। या सहित ऑरेंज वार्निंग रे किसी जिला को रखी पाणीपाग केन्द्र जहाँकि अति प्रबल वर्षा होबार सूचना रही। तेज चलतु जानी ना कौन रही पाणीपागर पूरा अपडेट जहाँकि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी कर सहित 23 आसवा लघुचाप जहाँकि प्रभाव में केउ जिले में अति प्रबल वर्षा होगा सहित केउ जिले में मध्यम धरण वर्षा हो ताकि पाणीपाग केन्द्र जारी कर नुआ रिपोर्ट। तेज से रिपोर्ट अनुसार आपण मान अंचल में एत पर्यंत वर्षा आरंभ होती कि ना निश्चय आमको कमेंट माध्यम जन दिंतु। एसत आपण मैंने एत पर्यंत चैनल को सब्सक्राइब करते सब्सक्राइब कर घंटी बटन को दबाई दिंतु। यही नुआ नुआ पाणीपाग ताजा अपडेट सर्वप्रथम पाइबापी। तेज आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मिलता सूचना अनुसार उत्तर पूर्व बंगोपसागर सृष्ट लघुचाप बलटी एवं अवपातर रूप नवाक जाऊँगी। यार प्रभाव में आज संध्याठू आसंता काली पर्यंत राज्यर किछि जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा देखा मिले। बंगोपसागर में सृष्ट लघुचापटी एवं पश्चिम मुहां अग्रसर होउछि प्रभाव में राज्यर समुद्र उपकूल जिला मानक अति प्रबल वर्षा हो जहाँकि भारतीय पाणीपाग केन्द्र सूचना दी। तेणु 24 घंटा मध्य राज्यर यही सब जिले में अति प्रबल वर्षा देखा मिले। से जिला गुड़िक रही मयूरभंज, भद्रक, बालेश्वर, केन्दुझर, जाजपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर सहित अनुगुल जिले में आज मध्यरात्रि काली सकाळ पर्यंत अति प्रबल वर्षा देखा सहित जगतसिंहपुर, अनुगुल जिले में अधिक वर्षा देखा मिल। तेबे यही सब जिला मानक रही आपण मैंने निश्चय कमेंट जन दिंतु कि आपण मान अंचल में एत पर्यंत केते परिमाण में वर्षा होती कि वर्षा आरंभ होती कि ना। पछकु पछ 4टी लघुचाप पर पुणी 23 आसूची राज्य को आउ एक बड़ लघुचाप जहाँकि 5टी जिले में अधिक अधिक वर्षा होगा नहीं पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान कर। तेणु वर्षा परिस्थिति को देखि तोलिया अंचल में जलबंदी समस्या देखा मिलवा सहित राज्य में बन्या परिस्थिति सृष्टि होगा नहीं समस्त जिलापाल को सतर्क करिसेंती एसआरसी। तेबे 23 आसुथिबा लघुचापटी 5टी जिला पई अधिक विपद सृष्टि करिवो। से जिला सब गुडी कहउछि मयूरभंज, केन्दुझर, बरगड़, मालकानगिरी और ढेंकानाल। या सहित बालेश्वर, भद्रक एवं केन्दुझर जिले में प्रायतः स्थान में अति प्रबल वर्षा नहीं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करछि बड़ सूचना। तेबे मालकानगिरी एवं ढेंकानाल जिले में अत्यधिक वर्षा हेबो बोली भारतीय पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करछि। ता सहित पाणीपाग केन्द्र सूचना दैछि कि आज पई कलाहांडी, कोरापुट, कंधमाल, नयागढ़, संबलपुर, खुर्दा, पुरी एवं देवगढ़ जिले में आज राति प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र जारी करछि सतर्क सूचना। जदि आपण माने एही सब जिले रहिचंती तबे निहाती सतर्कता अवलंबन करतु किंतु भयभीत होंतु नाही। जदि काम रही तो यही समय भितर घर बाहरतु नहले केबे भी बाहरतु नाही। या पई जाकि एसआरसी समस्त जिलापाल को सतर्क कर दैछंती। आपण मान अंचल केते परिमाण रे वर्षा होछि ता ऊपर नजर रखिया पई समस्त जिलापाल मान को निर्देश दिया जायछि। एथि सहित यही सब असुविधा पई जाकि घन घन बैठक बसुछि यार मुकाबिला पई सब समय सरकार जाकि आपण मान को साथी रे रहिचंती। तबे गत 24 घंटा मध्य सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड कर जिला मानक मध्य रही पारादीप जहाँकि 153 मिलीमीटर वर्षा होती, चांदबाली में 86 मिलीमीटर वर्षा होती, बारिपदा में 78 मिलीमीटर वर्षा होती, कोरापुट में 75 मिलीमीटर वर्षा होती, बलांगीर में 70 मिलीमीटर, मालकानगिरी में 66 मिलीमीटर, भुवनेश्वर में 58 मिलीमीटर, कटक में 46 मिलीमीटर, बालेश्वर में 41 मिलीमीटर, संबलपुर में 22 मिलीमीटर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड होती। तेज ये थिला आजिर पाणीपाग को नहीं किसी बड़ खबर। आपण मान अंचल में एत पर्यंत केते परिमाण वर्षा होती आमको एबे ही कमेंट कर जणाई दिंतु। ए सहित यह वीडियो को निश्चय सांगसाथी समस्त को शेयर कर दिंतु। पाणीपागर ताजा अपडेट समस्त को जानिबा अति जरूरी रही।